हेलो एवरीवन, वेलकम टू पाई आर स्क्वायर। मेरा नाम राहुल मिश्रा है और आज हम लोग करेंगे 10 जनवरी की करंट अफेयर। तो बात को बिना लंबा खींचे हुए सीधे क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। और पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर लिखा हुआ है। इंडिया हैज़ अलाउड एन ईरानियन बैंक टू ओपन ए ब्रांच इन मुंबई, नेम दैट बैंक। उस बैंक का नाम बताना है। भारत ने भी एक ईरानी बैंक को मुंबई में अपनी ब्रांच खोलने के लिए अनुमति दी है और उस बैंक का नाम बताना है। तो ऑप्शन आप लोगों के सामने है, इसको पढ़िए, आंसर देने की कोशिश करिए। और बात यहाँ पर ईरान की हो रही है, तो ईरान की कैपिटल क्या हो जाएगी? तेहरान हो जाएगी। करेंसी क्या हो जाएगी? ईरानियन रियाल। और इसका जो आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा। पासरगढ़ बैंक इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और ईरान की ये बैंक है, मुंबई में अपनी एक ब्रांच खोलेगी। इसी के साथ में यूको बैंक जो है ईरान में भी अपनी एक ब्रांच खोलेगा। यूको बैंक भी ईरान में अपनी एक ब्रांच खोलेगा। बात यूको बैंक की हो रही है, हेडक्वार्टर इसका कोलकाता में हो जाएगा और यूको बैंक की पंचलाइन ऑनर्स योर ट्रस्ट हो जाएगी। इसको अगर आप लोग लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। और बात ईरान की चल रही है, तो थोड़ा सा इस क्वेश्चन को एक्सपांड कर रहा हूँ, थोड़ा सा और जानकारी आप लोगों को दे रहा हूँ। अभी हाल ही में चाबार पोर्ट की संचालन की जिम्मेदारी इंडिया को मिली हुई है। तो जो चाबार पोर्ट है ईरान के ही सिस्तान बलूचिस्तान प्रांत में है, उसके संचालन की जिम्मेदारी इंडिया को दी गई है। और ये ऐसा पहली बार होगा कि जब भारत अपनी सीमा से बाहर किसी पोर्ट की संचालन की जिम्मेदारी उसको मिली हुई है और उसका संचालन वो करेगा। नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पर है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है। व्हाट इज द इंडिया जीडीपी फॉरकास्ट फॉर फाइनेंशियल ईयर 19 एज पर वर्ल्ड बैंक्स 2019 ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट्स रिपोर्ट। ऑप्शन आप लोगों के सामने है और इसको पढ़िए और आंसर देने की कोशिश करिए। ऑप्शन आप लोगों के सामने है, इसको पढ़िए और आंसर देने की कोशिश करिए। और अभी आपको पता होगा कि हाल ही में सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस सीएसओ ने भी अपनी एक रिपोर्ट पब्लिश की हुई है, जिसके अनुसार जीडीपी ग्रोथ कितनी रहेगी। उसके अनुसार जीडीपी ग्रोथ जो है वो 7.2 रहेगी। और वर्ल्ड बैंक के अनुसार कितनी रहेगी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा 7.3। यहाँ पे कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। वर्ल्ड बैंक के अकॉर्डिंग में जीडीपी कितनी रहेगी? 7.3 रहेगी और सीएसओ के अकॉर्डिंग 7.2 रहेगी। तो इसको आप लोग लिखना चाहें तो लिख लीजिए और मतलब कुल मिला के इसको याद रखना है। नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पर है। द यूनियन गवर्नमेंट हैज लॉन्च्ड द वेब वंडर वुमेन कैंपेन इन कोलैबोरेशन विद व्हिच ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन। ऑप्शन आप लोगों के सामने है। यूनियन गवर्नमेंट ने एक वेब वंडर वुमेन कैंपेन को लॉन्च किया हुआ है और इसमें पूछा गया है कि किस ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन के साथ कोलैबोरेशन करके वो लॉन्च किया गया है। ऑप्शन आप लोगों के सामने है और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ब्रेक थ्रू इंडिया ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है, इसके साथ कोलैबोरेशन के साथ में इस जो कैंपेन है वेब वंडर वुमेन कैंपेन को लॉन्च किया गया। अब थोड़ा सा ये जान लेते हैं कि वेब वंडर वुमेन कैंपेन ये है क्या। तो इस कैंपेन को यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट ने लॉन्च किया हुआ है। फिर से सुनिए इसको, क्वेश्चन यहाँ से बन के आएगा कि इस कैंपेन को किसने लॉन्च किया हुआ है। तो इस कैंपेन को यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट ने लॉन्च किया हुआ है। और इनकी यूनियन मिनिस्टर कौन है? तो इनकी यूनियन मिनिस्टर है मेनका गांधी। मेनका गांधी इनकी यूनियन मिनिस्टर है, ठीक है। नेक्स्ट आप और थोड़ा सा ये भी जान लेते हैं कि इस कैंपेन का उद्देश्य क्या है। तो इस कैंपेन का उद्देश्य है उन महिलाओं की खोज करना और उन्हें सम्मानित करना जो सोशल मीडिया के माध्यम से समाज में परिवर्तन लाने के लिए लगातार सकारात्मक प्रयास किए जा रहे हैं। उनको खोजना, उनको सम्मानित करना, उनको प्रोत्साहित करना। और इसके लिए मंत्रालय ने ट्विटर इंडिया के साथ में भी कोलैबोरेशन किया हुआ है। अकेला ये ऑर्गेनाइजेशन ही नहीं है, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन ब्रेक थ्रू इंडिया तो है ही है, इसके साथ में ट्विटर इंडिया के साथ में भी कोलैबोरेशन किया हुआ है। तो एक क्वेश्चन यहाँ से ये भी बन के आ सकता है कि गवर्नमेंट ने कौन से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के साथ में वेब वंडर वुमेन कैंपेन को मतलब लॉन्च किया हुआ है, उसके कोलैबोरेशन में लॉन्च किया हुआ है। तो यहाँ से ये आंसर उसका हो जाएगा ट्विटर इंडिया। ट्विटर इंडिया के साथ में भी मिलकर उसके कोलैबोरेशन में ये कैंपेन चलाया जा रहा है। नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पर है। गंगा जल प्रोजेक्ट which is in news recently is launched in which of the following state। ऑप्शन आप लोगों के सामने है और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा आगरा। आगरा में ये लॉन्च हुआ है। और थोड़ा सा ये जानते हैं कि गंगा जल प्रोजेक्ट क्या है। तो 9 जनवरी को प्रधानमंत्री आगरा में थे, वहां पर उन्होंने आगरा के विकास के लिए 2900 करोड़ रुपए की विकास परियोजनाओं का शिलान्यास किया था। ये वैल्यू याद रखिएगा, कितने करोड़ की? 2900 करोड़ रुपए की विकास परियोजनाओं का शिलान्यास कहां पर किया था? आगरा में किया हुआ था। और वहीं पर गंगा जल प्रोजेक्ट को भी लॉन्च किया हुआ था। और ये गंगा जल प्रोजेक्ट क्या है? तो इस प्रोजेक्ट का उद्देश्य आगरा में वाटर सप्लाई को बेहतर बनाना है। वाटर सप्लाई को बेटर बनाना है। आगरा में पानी, जो पीने का पानी होता है उसकी समस्या है, वहां पे लोगों को पीने का पानी साफ नहीं मिलता है। तो उसी को बेहतर बनाने के लिए ये प्रोजेक्ट जो है लॉन्च किया गया है।
और इसके तहत आगरा को 140 क्यूसेक गंगा वाटर पीने को मिलेगा। कितना? 140 क्यूसेक गंगा वाटर पीने के लिए मिलेगा। पीएम ने यहाँ पर इंटीग्रेटेड कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का भी उद्घाटन किया, जिसके तहत में आगरा शहर में सीसीटीवी कैमरे भी लगवाए जाएंगे। सीसीटीवी कैमरे भी लगवाए जाएंगे। नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पर है, इंडियाज लॉन्गेस्ट सिंगल लेन स्टील केबल सस्पेंशन ब्रिज हैज ओपनड इन विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट्स। ऑप्शन आप लोगों के सामने है और इसको पढ़िए और आंसर देने की कोशिश करिए। और यहाँ पर एक चीज ये भी जानना जरूरी है कि ये जो ब्रिज है इसको किसी एक और नाम से भी जानते हैं, इसका कोई निक नेम भी है, तो उसका नाम क्या है? इसे बायोरन ब्रिज के नाम से भी जानते हैं। ऑप्शन में मतलब यहाँ पे लिखा हुआ है, आप लोग देखिए इसको, इस ब्रिज को बायोरन ब्रिज के नाम से भी जानते हैं। और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अरुणाचल प्रदेश। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अरुणाचल प्रदेश। बात अरुणाचल प्रदेश की हो रही तो सीएम कौन हो जाएंगे? सीएम हो जाएंगे पेमा खांडू। ठीक है, सीएम हो जाएंगे पेमा खांडू और कैपिटल हो जाएगी ईटानगर। गवर्नर हो जाएंगे बीडी मिश्रा। और थोड़ा सा इस ब्रिज के बारे में जान लेते हैं। तो ये ब्रिज जो है 300 मीटर लंबा है। कौन सी नदी पे बनाया गया है? ये क्वेश्चन भी आ सकता है। तो ये ब्रिज जो है सियांग नदी पे बनाया गया है। कौन सी नदी पे? सियांग नदी पे ये बनाया गया है और इसे बायोरन ब्रिज के नाम से भी जानते हैं। इस ब्रिज को बनाने में 4,843 करोड़ रुपए लगे। कितने लगे हुए हैं? 4,843 करोड़ रुपए लगे हुए हैं। नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पर है, SEBI has constituted a research advisory committee which will assist in formulating policy to undertake research relevant for development and regulation of capital market. It will be headed by SEBI ने एक कमेटी रिसर्च एडवाइजरी कमेटी बनाई हुई है और ये कमेटी किसके द्वारा हेड की जाएगी? इसके अध्यक्ष कौन है? ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, शंकर डे। इसका आंसर हो जाएगा। बात सेबी की हो रही है। सेबी यानी कि सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? सेबी का हेडक्वार्टर है मुंबई में। सेबी का हेडक्वार्टर हो जाएगा मुंबई में। और सेबी के चेयरमैन कौन है? क्वेश्चन ये भी आता है, इसको आप लोग लिखना चाहिए तो लिख लीजिए। सेबी के चेयरमैन है अजय त्यागी। सेबी के चेयरमैन है अजय त्यागी। नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पर है, UGC has constituted a committee under the chairmanship of to review its quality mandate relating to promotion of research and to review the existing MPhil PhD regulations। UGC ने भी एक कमेटी बनाई हुई है। किसकी अध्यक्षता में वो कमेटी बनाई हुई है वो आप लोगों को बताना है। ऑप्शन आप लोगों के सामने है। बात यूजीसी की हो रही है, यानी कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन। यूजीसी का पूरा नाम यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन। और इसके चेयरमैन कौन है? इसके चेयरमैन है प्रोफेसर डीपी सिंह। ये लिखा हुआ है, इसको अगर आप लोग लिखना चाहें तो लिख लीजिए। और इसका जो आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पी बालाराम। पी बालाराम इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पर है, वर्ल्ड हिंदी डे इज सेलिब्रेटेड एवरी ईयर ऑन। विश्व हिंदी दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? ऑप्शन आप लोगों के सामने है और इसको पढ़िए, आंसर देने की कोशिश करिए। यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। एक होता है वर्ल्ड हिंदी डे, दूसरा होता है नेशनल हिंदी दिवस। दूसरा होता है नेशनल हिंदी दिवस। तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, ये दोनों अलग अलग हैं। नेशनल हिंदी दिवस और वर्ल्ड हिंदी डे ये दोनों अलग अलग हैं। वर्ल्ड हिंदी डे जो है ये 10 जनवरी को मनाया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वर्ल्ड हिंदी डे ये 10 जनवरी को मनाया जाता है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और नेशनल हिंदी दिवस ये कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 14 सितंबर को। ये 14 सितंबर को ये मनाया जाता है। तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। वर्ल्ड हिंदी डे 10 जनवरी को और नेशनल हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया जाता है, 14 सितंबर को मनाया जाता है। इसको आप लोग लिख लीजिए, यहाँ पे कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पर, द पोलावरम प्रोजेक्ट ऑफ एंटर द गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड बाय पावरिंग 3200 क्यूबिक मीटर्स ऑफ कंक्रीट इन मैटर ऑफ 24 आवर्स। ऑप्शन आप लोगों के सामने है, इसको पढ़िए और आंसर देने की कोशिश करिए। ठीक है, ये पोलावरम परियोजना है। कौन से प्रदेश में ये परियोजना है जिसने अभी गिनीज वर्ल्ड में अपना नाम मतलब दर्ज कराया हुआ है? किस लिए दर्ज कराया हुआ है कि 24 घंटे के अंदर उसने 32,100 घन मीटर कंक्रीट को डाल दिया है। को मतलब इतना कंक्रीट उसने डाल दिया है 24 घंटे के भीतर में। तो ये परियोजना जो है ये कहाँ पर है? ये पूछा गया है इस क्वेश्चन में। जिसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आंध्र प्रदेश। ऑप्शन नंबर ए इसका आंध्र प्रदेश हो जाएगा। और आंध्र प्रदेश की बात हो रही है तो कैपिटल क्या हो जाएगी? कैपिटल हो जाएगी इसकी अमरावती। कैपिटल हो जाएगी इसकी अमरावती। और गवर्नर ESL नरसिम्हन हो जाएंगे। और सीएम हो जाएंगे एन चंद्रबाबू नायडू। इस तरीके से आप लोग तैयारी करेंगे तो कम समय में ज्यादा तैयार कर पाएंगे। कोई नया इंडियन स्टेट अगर आपको मिल रहा है तो उसकी सीएम कैपिटल गवर्नर आपको पता होना चाहिए। कोई नया देश अगर आपको मिल रहा है तो उसकी कैपिटल करेंसी तो कम से कम पता ही होनी चाहिए। यहाँ पर आंध्र प्रदेश इसका आंसर हो जाएगा और मैंने आंध्र प्रदेश का सीएम कैपिटल गवर्नर बता दिया है। बाकी केरला, तेलंगाना, तमिलनाडु, कर्नाटका इनके सीएम कैपिटल गवर्नर आप लोग कमेंट में बताएंगे। नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पर है, which OPEC nation has decided to cut
टू कट इट्स ऑयल एक्सपोर्ट इन जनवरी बाय 10%। किस ओपेक राष्ट्र ने जनवरी में अपने तेल निर्यात में 10% की कटौती करने का निर्णय लिया है? ऑप्शन आप लोगों के सामने है, इसको पढ़िए और आंसर देने की कोशिश करिए। बात यहाँ पर ओपेक की हो रही है। ओपेक का हेडक्वार्टर कहाँ पर हो जाएगा? वियना ऑस्ट्रिया में हो जाएगा। आप लोगों की स्क्रीन पर लिखा है, इसको लिखिए। और ओपेक क्या है ये भी जान लेते हैं। ओपेक यानी कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्री। ओपेक यानी कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्री, और यह पेट्रोलियम निर्यातक देशों का एक संगठन है। इसमें 14 देश आते हैं। ओपेक में कितने देश आते हैं इसको आप लोग नोट डाउन करिए। 14 देश आते हैं। यहाँ से स्टैटिक का क्वेश्चन बन के आएगा। ओपेक में 14 देश आते हैं। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना 1960 में हुई थी। ओपेक की स्थापना 1960 में हुई थी। इसमें 14 देश आते हैं। और इसका हेडक्वार्टर क्या हो जाएगा? इसका हेडक्वार्टर हो जाएगा वियना ऑस्ट्रिया में। ठीक, और इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया ने भी 10% कटौती करने का निर्णय लिया हुआ है। ठीक है, और सऊदी अरेबिया की भी बात हो रही है, तो सऊदी अरेबिया की कैपिटल क्या हो जाएगी? सऊदी अरेबिया की कैपिटल हो जाएगी रियाद। और सऊदी इसकी करेंसी क्या हो जाएगी? करेंसी हो जाएगी इसकी रियाल। तो ये सारी चीजें भी आप लोगों को पता होनी चाहिए। एक क्वेश्चन को आप लोग इतना एक्सप्लेन कर लीजिए, इसको इतना एक्सपांड कर दीजिए, इतना ज्यादा उसमें कर लीजिए कि आपको कंफ्यूजन रहे ही ना। जीए के करंट अफेयर के किसी भी क्वेश्चन को सिर्फ एक क्वेश्चन की हैसियत से नहीं देखना चाहिए। उसमें जितना ज्यादा हम और उसको कब, क्यों, कहाँ, कैसे, इस तरीके से देखेंगे, जितना ज्यादा उसको एक्सपांड कर सकें उतना ही ज्यादा हमारे लिए अच्छा होता है। और थोड़ी सी मेहनत के साथ में, थोड़ी सी रेगुलरिटी के साथ में हम इसमें अच्छे मार्क्स भी गेन कर सकते हैं। नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पर है, हु वाज रिमूव्ड एज द कोच ऑफ इंडियन नेशनल मेंस हॉकी टीम? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हरेंद्र सिंह। हरेंद्र सिंह को अभी राष्ट्रीय पुरुष हॉकी टीम के कोच के पद से हटा दिया गया है। नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पर है, हु अमंग द फॉलोइंग हैज बीन नेम्ड एज द 2018 कॉन्फेडरेशन ऑफ अफ्रीकन फुटबॉल प्लेयर ऑफ द ईयर? ऑप्शन आप लोगों के सामने है, इसका आंसर बताइए। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मोहम्मद सलाह। इसका आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर जानने वाली बात यह है कि ये लिवरपूल क्या है? ये लिवरपूल फुटबॉल क्लब के लिए खेलते हैं। किसके लिए खेलते हैं? लिवरपूल फुटबॉल क्लब के लिए खेलते हैं। और उनकी कंट्री क्या है? इजिप्ट के रहने वाले हैं। इजिप्ट के रहने वाले हैं। इजिप्ट की कैपिटल और करेंसी आप लोग कमेंट में बताएंगे। नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पर है, IRCTC the railway subsidiary will offer insurance of rupees up to INR for free for air passenger who book their tickets through its portal? ऑप्शन आप लोगों के सामने है, इसको पढ़िए और आंसर देने की कोशिश करिए। IRCTC ने अभी यात्रियों को कितने रुपए तक की बीमा की पेशकश की है जो इसके पोर्टल के माध्यम से अपना टिकट बुक करेंगे? तो इसका आंसर आप लोग बताइए। ऑप्शन आप लोगों के सामने है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 50 लाख रुपए तक का। IRCTC अभी अपने सभी एयर पैसेंजर को फ्री में 50 लाख रुपए तक का इंश्योरेंस प्रोवाइड करेंगे। किसको? जो IRCTC के पोर्टल से टिकट बुक करेंगे। IRCTC के पोर्टल से अगर आप टिकट बुक करेंगे तो 50 लाख रुपए तक का आपको फ्री में इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जाएगा। और इसके लिए IRCTC ने भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के साथ में टाई अप किया हुआ है। किसके साथ में टाई अप किया हुआ है? भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के साथ में टाई अप भी किया हुआ है। तो क्वेश्चन ये भी बन के आएगा कि IRCTC ने किसके साथ में टाई अप किया हुआ है? तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के साथ में IRCTC ने टाई अप किया हुआ है। नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पर है, which nation is said to become the third largest consumer market behind US and China by 2030 as per World Economic Forum? ऑप्शन आप लोगों के सामने है, हिंदी में भी क्वेश्चन लिखा हुआ है, इसको पढ़िए एक दो बार और आंसर देने की कोशिश करिए। और इसका जो आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इंडिया। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा इंडिया। वर्ल्ड बैंक फोरम के अनुसार में 2030 तक भारत दुनिया का सबसे बड़ा उपभोक्ता बाजार हो जाएगा। दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता बाजार हो जाएगा। कब तक? 2030 तक। ये भी यहाँ ध्यान रखने वाली चीज है। क्वेश्चन ये भी बन के आ सकता है कि भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता बाजार कब तक बन जाएगा? तो वहां पर आप लोग बोलेंगे 2030 तक बन जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा इंडिया। फर्स्ट और सेकंड रैंक पे कौन रहेगा? फर्स्ट नंबर पे अमेरिका रहेगा और सेकंड पे चाइना एज वेल, मतलब जैसे है रहेगा। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने अपनी एक रिपोर्ट पब्लिश की थी, उसका टाइटल क्या था? तो उसका टाइटल था फ्यूचर ऑफ कंजम्पशन इन फास्ट ग्रोथ कंज्यूमर मार्केट इंडिया। ठीक है, इसी के तहत में रिपोर्ट पब्लिश की गई और उसी में ये डाटा निकल के आया सामने। रिपोर्ट का टाइटल भी पूछा जा सकता है, इसलिए लिखा हुआ है द रिपोर्ट वाज टाइटल्ड एज फ्यूचर ऑफ कंजम्पशन इन फास्ट ग्रोथ कंज्यूमर मार्केट इंडिया। नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पर है, The Constitution Amendment Bill 2019 to award 10% reservation to economically weaker section has been passed by the Parliament। ऑप्शन आप लोगों के सामने है, अभी 10% का रिजर्वेशन इकोनॉमिकली वीक जो है, जो अपर क्लास में है, अपर कास्ट के लोग हैं जो इकोनॉमिकली वीक हैं, उनको 10% का आरक्षण दे दिया गया है। और संविधान में संशोधन करके आरक्षण दिया गया है। तो कौन सा संविधान संशोधन है ये पूछा गया है क्वेश्चन में।
क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि संविधान में जो संशोधन किया गया है ये कौन सा संशोधन है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 124 संशोधन है, 124 संशोधन है। और ये जो बिल था ये लोकसभा में पहले ही पास हो गया था और अभी राज्यसभा में भी पास हो गया है। राज्यसभा में 165 लोग जो हैं इसके फेवर में वोट किए हुए हैं और जो 7 लोग हैं 7 वो लोग इसके अगेंस्ट में वोट किए हुए हैं। 165 लोगों ने इस बिल का सपोर्ट किया हुआ है, 7 लोगों ने इसके अगेंस्ट में वोट किया हुआ है। नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पर है, हु इज द ऑथर ऑफ बुक टाइटल वी आर डिस्प्लेस्ड। ये बुक का नाम है, किताब का नाम है वी आर डिस्प्लेस्ड। इनके ऑथर कौन है ये क्वेश्चन में पूछा गया है और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर है मलाला यूसुफजई। ये पाकिस्तान की रहने वाली हैं और इनको शांति के लिए नोबेल पीस प्राइज अवार्ड भी मिला हुआ, शांति के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला हुआ है। नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पर है, which part of country will soon be connected by seaplanes that can land on और टेक ऑफ फ्रॉम दी वाटर। ऑप्शन आप लोगों के सामने है, इसका आंसर बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई अंडमान। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई अंडमान। मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अनुसार अंडमान देश का पहला आइसलैंड हो जाएगा जहां से सी प्लेन्स जो है पानी से उड़ान भर सकते हैं और पानी में उतर भी सकते हैं, ठीक है। और इस सुविधा के लिए, इस सुविधा को जो लॉन्च किया गया है किसके तहत लॉन्च किया गया, इस सुविधा को सरकार ने उड़े देश का आम नागरिक यानी कि उड़ान के तहत में इसको लॉन्च किया गया है और इसके लिए 13 हवाई जल मार्गों को उड़ान की मंजूरी भी दे दी गई। और बात यहाँ पर किसकी हो रही है, बात यहाँ पर हुई थी मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन की। तो इनके मिनिस्टर कौन है, मिनिस्टर ऑफ सिविल एविएशन कौन है, तो वो है सुरेश प्रभु, वो है सुरेश प्रभु। तो इसको आप लोग लिख लीजिएगा और मतलब किसी भी तरीके से आपको ये पता होना चाहिए। तो दोस्तों आज के सेशन में बस इतना ही। हमने आज किया 10 जनवरी का करंट अफेयर। अगर आपको सेशन अच्छा लगा, कुछ नया सीखने को मिला, तो आप हमारे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। बगल में बना हुआ बेल आइकन की दबा दीजिए जिससे कि आने वाली फर्दर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे और अपने दोस्तों के साथ में भी इस कोर्स को शेयर करिए। और अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच।